हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सबको स्वागत है मेरी वीडियो में। सो गाइस, मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ दिन का मेला कि दिन में कैसे हाल होते हैं मेले के। अब रात का आप देख ही चुके होंगे इससे पिछली वीडियो में। तो देखिए सब गाइस, ये सब बंद है, दुकानें बंद हैं सब। ये सीन होता है दिन का, सब आराम कर रहे होते हैं। तो गाइस देखिए कैसा सीन है दिन का। झूले वगैरह सब बंद पड़े हैं। सब गंदगी पड़ी हुई है कल रात की, नहीं सब साफ हो जाती है। ये देखिएगा इस दिन का सीन। इस बार बहुत कुछ चेंज हुआ है हमारे मेले में, क्योंकि बहुत भीड़ लग जाती थी, जगह नहीं रहती थी। इस बार दुकानें थोड़ी पीछे की साइड पर लगी हैं और ज़्यादा गलियां निकली हैं, तो बहुत बदलाव है इस साल। मैं अभी आपको झूले भी दिखाऊंगा पास से जाके। ये देखिएगा, ये है टोरा टोरा, वो है शेर की गाड़ी, ये है खतरनाक वाला। इसका तो मैंने नाम खतरनाक रख दिया है। ये है ब्रेक डांस, वो नाव वाला, वो बड़ा वाला। और ये मिनी नाव, ये मिनी नाव है, ये बच्चों के। जिस भी 10 साल से उम्र के लोगों को झूलना हो ये वाले झूले, तो मैं फ्री झूलाऊँगा, आ जाना गाइस। भाई देख सकते हैं सब दुकानें बंद हैं, यहाँ पे सब चीज़ें बंद हैं, सब आराम कर रहे हैं। आराम करना चाहिए, बहुत थक जाते हैं, रात भर जगते हैं। ये ट्रैक्टर खड़ा हुआ है गंदगी के लिए, कूड़े के लिए। साफ सफाई हुई थी अभी, तो ट्रैक्टर खड़ा हुआ। नगर पालिका परिषद चंदौसी, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान। एक आइसक्रीम दे दियो भैया। गाइस खाइए और आप भी आइए मेले। तो गाइस चलते हैं, सॉफ्टीज खाते खाते रास्ते में ख़त्म कर देंगे। ये है मेन गेट। हमारा मेला बहुत शाही मेला होता है। देखिए कोतवाली वगैरह सब कुछ होती है हमारे मेले में। मेला कोतवाली। और ये पकौड़ी से करेंगे। जो मेले में आए और पकौड़ी ना खाए, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि आनंद मेले का ही है पकौड़ी का। ये है मेले का स्टेज, यहाँ पे प्रोग्राम वगैरह होते रहते हैं। जलेबी। तो गाइस चलते हैं अब घर की साइड। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। हमारा ब्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। ब्लॉग को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, और भी सब कुछ दिखाता रहूँगा मैं आपको मेले का। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस।